How is the enrollment going? Everybody's enrolled who's sitting here? कुछ लोग हैं जो enrolled नहीं हैं waiting list पे हैं हाथ खड़ा कर लेना I have actually asked the PCO and the RO to have the room filled up to capacity. In fact, we need to have some extra chairs because most of the times the guest speakers are appearing in this class. And plus, especially the time management modules, many of these seniors will be appearing. So, the order of priority is seniors first. So, are you guys, how many of you raised hand who are not enrolled? Anyone who is a senior? आप सीनियर हैं ठीक है अगर आप वेट लिस्ट में हैं और आप सीनियर हैं तो आप अंदर आ चुके हैं और बाकी लोग जो हैं हो सकता है कि वो एक स्मॉल चांस है कि ज़हर हम बियॉन्ड सीटिंग कैपेसिटी तो ले नहीं सकते सो फिर हम लोग थोड़ा सा फिर वी कैन डू बिकॉज यू नो द होल थिंग वाज दैट दिस ईयर आवर प्लानिंग वाज सच दैट एज आई टोल्ड यू बिफोर वी प्लान टू हैव 40 स्टूडेंट्स in each section, not more than 40 students. Because the quality of interaction between the students and the instructors to a great extent determines the outcome of the course. And secondly, we decided on having just two sections. So our forecast for demand, which was drastically, extremely low relative to what it turned out, was just 80 students. Maybe we thought we'll have to reject 20 more or 30, 40 more. It turns out that now there are 240 people registered because I know that I have opened it up till now to 80 students in each section. We have a seating capacity of 80 students in A15, almost around that, in A8, as well as in SC4. But still there's so many demands and really I'm kind of getting fed up of this because there's hardly any other email that I'm getting these days. It's all about enrollment. And I've actually opened the enrollment for Islamic Finance course and it has become now a 150 strength course because I don't have to ask Suleiman and other instructors in that course. Plus, we have a seating capacity of 180 up to 180 in Sage Center. So that's easy for me. But here in this case, it's difficult. There's a small chance that this time you might not be able to take this course. And hopefully, inshallah, we plan to offer this course again next semester. There's quite a few things that I have to go right for that. So let's see what happens. Okay, so what about the reading pack? How many of you have got the reading pack? Because you know we are approaching the first quiz here on September 19th. So it would help you. If you have the reading pack. It would even help you if you have the reading pack from last year, but it would definitely help you if you have the current reading pack. Is there any chance that you'll be able to get it by this weekend? Huh? You promise to Ian on it? Photocopy is in? Okay. You'll get it today? The earlier the better you'll be able to get it prepared for that. Achha. So Nelson was mentioning about Is it different from the last year? Slightly different. Yeah. So you would find, in such cases when you are, studying for exams and all that, it becomes quite a sensitive issue because it could be just one page difference. One page has been added. But as you saw last time, that I've been insisting with Suleiman Saab for adding that one more box. That was not there when I taught you that, right? Meaningful life framework? What was the box that was added? So basically, it's talking about, same two persons maybe making similar efforts. So we find that one has that effect, the other person does not have that effect. So we've been talking about that, but this is the first time it has been included. It is not there in the last pack. So if you're asked to make, come up with the elements or, if it's as in MCQ's form, the true and false forms, you won't know about that. Similarly, there are a couple of pages that I've seen that have been added. In the initial three lectures, which were not there in the previous reading plan. What do we cover for the quiz? For Monday?
Everybody has the outline? That spells out what is being covered in each quiz. And for the sake of your facility in reading and understanding and comprehending, you know, the kind of executives, mashallah, you guys are, I have actually highlighted, made it in bold, the important deadlines, the exams, the quizzes. Okay? So even if you are taking this course just for the great sake, those bold stuff matters for you. The quiz one can then push likha hai? Kya coverage hai? Outline to sabke paas hai na? Nahi likha hoga. Kisi toh se ek aad version hai, constructive version hai, ek version hai, uska na bhi likha. Right, so this is a review quiz. It does not have any additional reading other than what we have already covered till then. Okay, so what is covered today would be included in the quiz on that, right? Up till the end of this class. Everything that is being covered would be asked. And the whole purpose of the quiz is that because this was add and drop period, and some of you, how many of you have missed the class? How many of you have missed the first class? How many of you missed the second class? Okay, so it was almost covered in that class. Right? So there was a repetition there, so you could have, you know. But the whole idea of this having this quiz is that you will make sure that what has been covered in these three classes is something that you know inside out. Okay, so we'll go ahead and distribute. We start with an exercise. There was one thing that Nazim was suggesting, saying that some of the people requesting, and I can see that there are many people who are showing up late. And obviously at the end we have a great, if you're late in this class, if you were not present in the first class, you don't have attendance for the first class. If you being late for the second time, you have actually incurred one absence, which means nothing as of now. But the moment you have the fourth absence, that would count against as a 1 point reduction from your final score out of 100. So that's something to lose, because last time I remember that there was in the cutoffs where I could hardly find a space of one mark between the cutoffs of consecutive grades. You know, the difference between A minus and B plus would be hardly 0.5, 0.7 marks. But that's where it comes from. You can miss the one notch above grade just by being absent in one more class, or just being late for a couple of minutes in the next class, right? अच्छा, इसमें कोई सजेशन ये थी कि सर सुबह के लिए जो है ना वो 8 बजे जब आना है तो 5-2 मिनट की जो बफर है ये बहुत कम है. अच्छा, 2 मिनट का बफर कम है और 5 मिनट का बफर ठीक हो जाएगा. आधे घंटे का बफर चाहिए 9:10 पे सर क्लास स्टार्ट होगा, फर्क पड़ेगा तो 2-3 मिनट से फर्क नहीं पड़ेगा. अनलेस ये कि वो आपको शदीद जरूरत है कि इस कोर्स का जो सेकंड हाफ है टाइम मैनेजमेंट उसकी, क्योंकि वो होता है कि हमें इस तरह होता है कि एकदम से ना एक पीरियड होता है कि जब बिल्कुल हमें कुछ बॉदर नहीं करता, तो कहते हैं टेंशन क्यों लें, इतनी टेंशन लेंगे तो ब्लड प्रेशर के मरीज हो जाएंगे, टेंशन के मरीज हो जाएंगे, हाइपरटेंशन के मरीज हो जाएंगे. तब कहते हैं एक पॉइंट आता है जिसे पता होता है अब जो है ना अब नहीं उठे, there is no chance we can make it today. ठीक है, और फिर उस विंडो में ऑपरेट करते हैं तो एक एक ब्रेड बड़ा कीमती होता है. दैट इज वेयर व्हेन माय फ्रेंड इज राइट, 2-3 मिनट्स कैन मेक अ डिफरेंस. ओके, लेकिन आप 5-10 मिनट का अगर बफर लेके चल रहे हैं, बफर का कॉन्सेप्ट बहुत डिटेल में आगे आ रहा है, तो फिर आपकी जिंदगी बहुत आसान हो जाएगी, राइट? और ये चीजें बड़ी क्रिटिकल है. एक्चुअली मैं खुद भी बहुत इसमें बड़ा हाई बड़ा जबरदस्त किस्म का लोफर रहा हूँ टाइम मैनेजमेंट में, फ्लाइट भी मैंने मिस की है और क्लासेस में वे वैर लेट आते रही है, तो यहाँ तो फिर भी बहुत मर्सी है. फिर भी क्लास में अगर हम 1 मिनट भी लेट हो जाते हैं तो मैं आइसक्रीम खिलानी पड़ती है पूरी क्लास को, जिसका मैंने यहाँ बर्दाश्त कर लिया कि 80 के एनरोलमेंट हो गए बाद में बिल्कुल 40-30 जितनी कम से कम हो सकती है आइसक्रीम बजट 2-3 हज़ार रुपये तो सीमित है. 1 मिनट के लेट होने से ये हो जाता है, यहाँ पर
हम वी डोंट हैव दैट नाउ एमबीए में इट्स अनथिंकेबल कि आप टीचर एंटर हो 8 o'clock पे बहुत सारे लोग बैठे हैं ये बड़ी वो बिस्टरिंग क्योंकि उन्होंने बेंच मार्क जो रखा है वो 8 o'clock नहीं रखा अगर 8 o'clock पे क्लास स्टार्ट हो रही है 8:02 फॉर दैट मैटर हो रही है जो कि सिर्फ थोड़ा सा दिल पे खुश रखने को ख्याल अच्छा है तो आपका पॉइंट होना चाहिए आपके लिए टारगेट पढ़ना चाहिए वो 10 minutes to 8 या एट द मोस्ट 5 minutes to 8 होना चाहिए ठीक है तो आज कितने लोग जो है नाजिम अबू बकर कितने लोग मार्क हुए हैं जो कि 8:02 को क्रॉस कर गए हाँ तो देखो इसका एडवांटेज लेंगे आप जब तक आप लोग पुलिसिंग नहीं करेंगे थोड़ा सा पुलिसिंग जरूर राइट अगली क्लास में ये मैटर होगा ओके यू हैव बीन गिवन अ शीट ऑफ पेपर एंड यू हैव टू टर्न ओवर दिस साइड वेयर वी हैव अ वर्कशीट ऑन द मीनिंग ऑफ वर्ड इंपॉर्टेंट नाउ द होल एक्सरसाइज इज अबाउट व्हाट कम्स टू योर माइंड व्हेन समबडी अटर्स द वर्ड इंपॉर्टेंट लाइक फॉर एग्जांपल योर टीचर सेज दिस इज इंपॉर्टेंट Or your boss says that this is important. Please do it, this is important. Right? So what you have to write, each one of you, you have to take, you know, 3 to 4 minutes to think about what comes to your mind. When the word important is spoken by somebody. Okay? Nahin, aapko likhna hai isko. Bolna nahin. Aapne isko likhna hai, you have got 2 to 3 minutes, think hard. आपका इस वक्त जवाब ठीक होगा जबकि हम कौन सा पर्सपेक्टिव लें ईश्वर का पर्सपेक्टिव लें गौरव का पर्सपेक्टिव लें राइट जब हम इन्वेस्टर का पर्सपेक्टिव लेंगे फिर इक्विटी ज्यादा रिस्की है क्योंकि इक्विटी के रिटर्न्स आप देखें स्टैंडर्ड डेविएशन देखें उसमें लॉसेस देखें उसमें जिसके कैपिटल लॉसेज है वो देखें डेट में तो इतने नहीं होते वर्ल्ड केसेस में भी मिल जाता है तो आपको क्लैरिटी के लिए एजुकेशन बैकग्राउंड हो जाता है आप कुछ कहते रहेंगे सारे सेमेस्टर उलझने रहेंगे आप मैं कुछ कह रहा हूँ सलमान कुछ कह रहे होंगे आप कुछ समझ रहे होंगे इट इज वेरी क्रिटिकल दैट वी आर डिफाइन दी टर्म अपफ्रंट और इसकी एक बहुत बड़ी वजह यह भी है कि विद इन मैनेजमेंट लिटरेचर यू वुड फाइंड आउट दैट डिफरेंट अथॉरिटीज आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट समथिंग somebody who is a sophomore who is using these terms I'm talking about established literature management It uses the same term in so many different meanings, in so many different ways. वो example आपके सामने आ रही है मैं थोड़ी सी detail इसको और मजीद कर देता So the whole point of this exercise is to learn the importance of having clear definitions upfront. And once we have those definitions, then we can work with those definitions aur padhi hum ek wavelength pe honge ya main bol raha hu aap design mein exactly wo picture aa rahi hogi aur bahut sari cheeze aasan hogi aur bahut sare questions jinke matlab wo sare possibilities thi wo avoid ho jayenge class mein aap turn on kare next page par yahan pe kuch terms hai jo crucial hai scores ke liye aage ke liye jis tarah hum build kar rahe hain yahan pe ulta hai ki yahan pe hame terminologies listed hain towards in the right column और कुछ डेफिनेशंस दी हुई हैं इन द लेफ्ट कॉलम यू हैव टू केयरफुली थिंक अबाउट ईच कॉन्सेप्ट ईच आइडिया एंड देन मैच इट विद द बेस्ट लेबल विद द बेस्ट टर्म दैट यू फाइंड इन द नेक्स्ट कॉलम
is the first thing that we have here. Everybody finished? The first meaning that we have is the picture of the future that one wants to see. Can you raise your hand? Reply. ये जो बैठे हैं पाशा के बराबर विजन आपका नाम क्या है शाहरुख विजन एनी अदर जी मिशन मिशन जी जुबैर गोल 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 विजन मिशन जी ड्रीम ड्रीम ठीक है आई हैव अ ड्रीम इकबाल का ख्वाब जी एम एम बिल्कुल ठीक है विश ऑब्जेक्टिव इनमें से किसी को गलत कह सकते हैं ऑलमोस्ट सारों के लिए ये मीनिंग आता है कि हम जो अचीव करना चाहते हैं विश विश भी है ऑब्जेक्टिव भी है एम भी है ड्रीम भी है मिशन भी है हमारी लाइफ का विजन भी है हमारी लाइफ का लेकिन यहां पर जो हम टर्म इस कोर्स के लिए यूज करेंगे आपने गैस किया अगस्त ना कोर्स के नाम से स्ट्रेटेजिक विजन वो हम विजन यूज करेंगे ठीक है और ये हम डेफिनेशन ले रहे हैं सेलिब्रेटेड मैनेजमेंट ऑथर की मैनेजमेंट गुरु की पीटर सेंगे वो सर्टिफाई करता है कि विजन इज द पिक्चर ऑफ द फ्यूचर दैट यू वांट टू सी ठीक है वो कहता है कि डिफरेंट कंपनीज में डिफरेंट बिजनेस में विजन जो है डिफरेंट तरीके से यूज होता है कोई इसको प्रोडक्ट विजन के तौर में लेता है कि जी हम मैकिंटॉश बनाना चाहते हैं हम फला प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं कोई इसको वैल्यूज की टर्म्स में लेता है कि क्या वैल्यूज हमारी होनी चाहिए ठीक है डिफरेंट लोग डिफरेंट तरह से लेते हैं और इस वजह से बहुत सारे जो जो प्रैक्टिकल लोग होते हैं वो कहते हैं ये सब बिल्कुल सॉफ्ट चीजें ये बिल्कुल बेकार चीजें हैं इनसे कोई फायदा नहीं ठीक है लेकिन हम यहाँ देखेंगे कि जब हम इसको बहुत कॉन्सेंट्रेटेड क्रिस्टलाइज्ड वे में जब इसको विजन के तौर पर डिफाइन करते हैं विजन इज द पिक्चर ऑफ द फ्यूचर दैट वी वॉन्ट टू सी तो हम इसे कितना कुछ निकाल सकते हैं और कितने इसे मोटिवेशन डायरेक्शन और इंस्पिरेशन डिराइव कर सकते हैं द सेकंड इज द रीजन फॉर विच वी आर सीइंग दिस पिक्चर जी द रीजन फॉर विच वी आर सीइंग दिस पिक्चर वुड बी पर्पस जी ऑब्जेक्टिव ठीक है पर्पस ऑब्जेक्टिव इंटरचेंजेबली इस्तेमाल होता है इंग्लिश में ठीक है और Aspiration. So this is my aspiration behind this picture that I'm seeing, this vision that I have. Gee. Reason. Reason for the exact reason why I'm seeing this picture. Theek hai? Gee. Ha, my aim or my again my objective or my goal behind seeing this picture. Iske liye jo hum jo word use karenge. Not that any of the other terms or the other answers were incorrect, but because we want to have one single word for our communication success here in this class. So purpose the word. So purpose is why we, and when you go ahead, you will see that we call it purpose of vision. Purpose of vision. The exact reason why we want to see that picture, why we want to achieve that picture in the future. So third word is, How will this future be achieved? How this future will be achieved? ये जो इनके बराबर बैठे हैं बिलाल बराबर goal setting okay तो ये हो सकता है कि हम एक future में एक picture देख रहे हैं और बीच में हमने interims goal set किए हुए हैं eventually by achieving those goals eventually we would achieve that picture जी आपका क्या नाम है अली मसूद strategy जी Planning. जी पाशा long range planning. ठीक है Again, planning का purpose क्या होता है Planning, again, to achieve some objective, to achieve some goal. They're not incorrect. और इसके अलावा क्या आया Sorry? Hope भी हो सकता है Hope हो सकता है ला? यानी कह रहा है कि how will we achieve, हाँ ठीक है अगर हम ये कह सकते हैं कि होप नेसेसरी है
बट सफिशियंट नहीं है। हाँ, सिर्फ कोई उम्मीद ही करता रहे और ना प्लानिंग करे, ना स्ट्रेटजी लगाए, ना कुछ करे, तो वो अचीव होना जरा मुश्किल है। लेकिन होप एक एक नेसेसरी इंग्रेडिएंट है। लेकिन यहाँ पे जो हम वर्ड यूज करेंगे अचीव दैट पिक्चर वुड बी स्ट्रेटजी, हिकमत अमली उर्दू में, हमारे अपने अहदाफ, अपने टारगेट्स, अपने फ्यूचर विजन को, विजन जो हम देखना चाहते हैं, जिसको हम अचीव करना चाहते हैं, उसको अचीव करने के लिए क्या तरकीबें, क्या टेक्निक्स, क्या टैक्टिक्स, क्या हिकमत अमली, क्या स्ट्रैटेजी यूज करेंगे। इस पर प्लानिंग भी आ गई। अच्छा, ये वर्ड जो है all that's very commonly spoken and the different meanings that has actually are core of this course. Yet we are not using it because it is one of the most confused, most one of the most misinterpreted words, and one of the words which has been used in a great variety of meanings. For example, jab main kehta hu meri zindagi ka mission hai, तो इन तीन लफ्जों में से कौन सा लफ्ज आपके सहन में आ रहा है? ये जिंदगी का मिशन है, मेरी जिंदगी का मिशन है, पर्पस, ठीक है? और एक आर्मी का सोल्जर कहता है कि मैं मिशन पे जा, तो क्या पर्पस सहन में आता है? फिर क्या जरूर समझ है? एक किसी में किसी असाइनमेंट पे जा रहा हूं जो मुझे असाइन किया गया, ठीक है? और किस तरह यूज होता है में आप मिशनरी जब यूज करते हैं, मिशन का वर्ड उसमें जील आ जाती है, उसमें पर्पस के साथ जील एड ऑन हो जाती है। तो विद इन बिजनेस अगर आप देखेंगे लिटरेचर में तो मिशन में बहुत ज्यादा, फॉर एग्जांपल वो कहते हैं जी स्ट्रेटेजिक इंटेंट या मिशन क्या है, वो फॉर एग्जांपल AT&T का है जी कि एवरीबॉडी शुड हैव एक्सेस टू टेलीफोन, ठीक है? और कोक का फॉर एग्जाम्पल ये दिया हुआ, आपके रीडिंग पैक में आप पढ़ भी सकते हैं कि कोक विद इन आर्म्स रीच, ठीक है? उसका विजन क्या निकल, लेकिन इसके लिए मिशन का वर्ड भी यूज करते हैं, इसके स्ट्रेटजी इंटेंट का वर्ड भी यूज करते हैं। तो हमने यहाँ पे उस कंफ्यूजन को सारे को बचाने के लिए फिर इसेंगे कि स्टैंडर्ड डेफिनेशन विजन की ली और पर्पस को भी हमने डिफाइन कर दिया और स्ट्रेटजी को भी हमने ब्लॉक कर दिया। अगरचे आप आगे चल के देखेंगे कि स्ट्रेटजी को जब हम डबल क्लिक करते हैं इसमें बहुत सारे इंटरिम विजन निकल के आते हैं, ठीक है? वो आप देखेंगे इस पूरी फ्रेमवर्क में कि कैसे हम उसको एक्चुअली कैस्केड करके, स्टैगर करके, ओवर टाइमलाइन हम उसको डिफरेंट विजन्स में कन्वर्ट करते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं डिफरेंट विजन्स में, शॉर्ट टर्म विजन्स, लॉन्ग टर्म विजन्स, और वो फिर एक्चुअली जो शॉर्ट टर्म विजन होता है इज एक्चुअली लीडिंग टुवर्ड्स अ लॉन्ग टर्म विजन। फॉर एग्जाम्पल आई सी अ विजन एज बीइंग अ यू नो एज द as a professor at the prestigious, the most prestigious institution in the whole country. ठीक है, अब उसका इंटरव्यू विजन क्या हो सकता है कि मैं PhD करूं उस एरिया में। अभी जो इंटरव्यू जिसे हम कह रहे हैं विजन, ये एक्चुअली वो उस ग्रैंड ग्रैंड और अल्टीमेट विजन को अचीव करने के लिए स्ट्रैटेजी भी, राइट? मेक सेंस? तो ये हमारे पास क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे चल के ये हमें मतलब बहुत सारे हैसल से बिल्कुल फ्री कर देगी। इसके साथ डेफिनेशन के साथ विजन, पर्पस, स्ट्रेटजी, हम मजीद इसको एक और कंफ्यूजन को क्लियर करने की कोशिश करते हैं यहां पर, और वो है विजन वर्सेस प्रेडिक्शन। इसके बारे में आप दो मिनट सोच लें कि व्हाट कुड बी द डिफरेंस बिटवीन दीज टू, हैज वेरी डीप इंप्लिकेशंस।
जी विजन वर्सेस प्रेडिक्शन, क्या नाम था? विजन लीड्स टुवर्ड योर ऑब्जेक्टिव, व्हेयरएज प्रेडिक्शन इज द होलसम पॉसिबिलिटी दैट यू कैन सी, दैट यू कैन फोरसी. प्रेडिक्शन इज द होल बंच ऑफ पॉसिबल सिनेरियोस, प्रोबेबल सिनेरियोस. और विजन इज, विजन इज व्हाट? समथिंग दैट हेल्प्स यू अचीव योर पर्पस. जी ये जो शाहरुख के बराबर बैठे हैं, क्या नाम था? Okay. So can we also contrast between hope and expectation in that sense? Expectation is given the quote-unquote ground realities as of today, as we see it, right? And vision is something that could be different from prediction. Can it be? Or would it be the same? Ji, Harish? Prediction is something that we can't control and is likely to happen in the future. Prediction, that's control. Something that is likely to happen without our intervention. Right? Whereas vision is something, in contrast to that, that assumes that if we had our way, if we could have controlled, some control, then we will achieve that. That makes sense. Ji. क्या नाम आपका? Shuaib. जी Shuaib. It's like an extension of the ground. If a friend is going, you extend that. Extrapolation. Extrapolation is exactly the same. ठीक है? Linear extrapolation would mean कि आप उस लाइन को इस तरह जा रही है, extend कर. जी. अच्छा इसमें फर्क वैसे तो मतलब बड़ा मतलब सिंपल सा स्ट्रेट फॉरवर्ड सा है, लेकिन इसके पीछे जो पूरी कहानी है, उसकी इम्प्लीकेशन है, वो बड़ी डीप. तो ये कि हम में से ज्यादातर लोग, बल्कि हम एज पाकिस्तानी आप देखेंगे, हम प्रेडिक्शंस के साथ जिंदा रहते. एवरीबडी इज अ यू नो हैबिचुअल रीडर ऑफ द न्यूज पेपर, एडिक्ट ऑफ न्यूज पेपर. न्यूज इज जो जैसे आ रही है वो फॉरन पढ़ रहा है. न्यूज पेपर तो क्या होता है? न्यूज पेपर करंट रियालिटी, करंट ग्राउंड रियालिटी होती है. और उसकी बेसिस पे क्या होती है? प्रेडिक्शंस होती है. और अगर विजन्स होते भी हैं तो किसके होते हैं? अगर विजन आते भी हैं तो किस, कहां में मिलते हैं हमें? एड्स में परहैप्स. ठीक है, एड्स मिल सकते हैं. और एडिटोरियल्स में. और कहां मिलते हैं विजन्स? अखबार के अंदर. सियासतदानों के बयान में हमारी हुकूमत इस दफा आके रहेगी और हम ये कर देंगे और वो कर देंगे, जो कि हमें पता होता है कि बिल्कुल उसको हम एक डिस्काउंट फैक्टर, एक 100% के डिस्काउंट फैक्टर से डिस्काउंट करते हैं, ठीक है, और उसकी कोई वैल्यू नहीं. अदरवाइज हार्डली कोई ऐसा क्रेडिबल लीडर, ऐसी पर्सनैलिटी अपने विजन्स एक्सप्रेस करिए, उसके विजन्स स्टेट होते हैं जो वाकई हमारे लिए एक आई ओपनर के तौर पर एक हमें. पहले तो मैं नास्तिक के साथ अखबार पढ़ लिया करता था, अब जो रिसेंटली अखबार या इवन इंटरनेट पे जो खबरें हो रही होती हैं उसमें इकोनॉमी के बारे में तो फिर भी आप पढ़ सकते हैं, क्योंकि इतनी वो नहीं करना, तो अगला लुकमा लेना मुश्किल होता है. अखबार में आप एक तस्वीर देख रहे हैं और वो बड़ा ही मतलब साफ दिल था, और इतने हालात भी खराब नहीं थे, तो वो ग्राउंड रियलिटी आ रही थी. उससे क्या होता है कि आप तो बाकी से कहते हैं मैं लिटरली ये हुआ है मेरे साथ, अब तो होता ही है, अब तो मैं सुबह अखबार पढ़ते ही, क्योंकि सुबह अखबार पढ़ा और कुछ हिला देने वाली न्यूज आई, अब जना मैं जैसे क्लास में वॉक करके जाऊंगा दैट वुड बी डिफरेंट, सर मैं मीटिंग में जाऊंगा दैट वुड बी डिफरेंट, और मेरी पूरे आउटलुक लाइफ का और मेरे हाथ में बिल्कुल एक कंट्रोल हो गया, बिल्कुल एक ढीला पड़ गया, मैंने कि बस किसी तरह जिंदगी गुजारनी, हेड डाउन. अल्लाह ताला बस काट दे आफियत के साथ किसी तरह, या अल्लाह तेरा बड़ा करम है कि इतने सारे लोग मुब्तला है, मैं भी बचा इस तरह की सिचुएशन, और मैं कल कह सकता हूँ उसके बारे में क्या करें. तो जो एक है प्रेडिक्शन की वर्ल्ड, एक है अंडरग्राउंड रियलिटी की वर्ल्ड, और एक है एस्पिरेशंस की और विजन्स की और पर्पस की और हायर लेवल ऑब्जेक्टिव्स की वर्ल्ड. अब मिसाल उसकी क्या हो सकती है? मिसाल है, बहुत सारी मिसाल है, ठीक है. मिसाल एक जो हम देते हैं स्पोर्ट्स में, आपके रीडिंग पैक में भी है, आपके पास आ जाएगा रीडिंग पैक, वो है क्यूबा. क्यूबन लिटरेचर कैंप 1961. 1959 का एंड आ गया है, कम्युनिस्ट गवर्नमेंट है,
फिडल कास्त्रो की, और उस वक्त क्यूबा में इलेक्ट्रिसिटी का रेट है, पाकिस्तान में क्या है इलेक्ट्रिसिटी का रेट? अबव 40%। अब आप क्या कह सकते हैं कि जी 1951 के एंड में था तो 1961 के एंड में क्या प्रेडिक्शन हो सकती है? प्रेडिक्शन बहुत तीर मार दिया तो 75%, बहुत ज्यादा मान लिया तो चलो आपने कहा यार बाकी बहुत ही आपका खासा, मतलब चूंकि आपके बच्चे अभी आपकी खासी ऑप्टिमिस्टिक प्रेडिक्शन है, ठीक है। अच्छा अब ये तो था प्रेडिक्शन कि एज इज द थिंग्स गो एज यूजुअल एज दे प्रेडिक्टेड दिस इज गोइंग टू एक्सपायर, ये भी थोड़ा सा रोजी है महसूस कर रहा। अब आती है कि एक आदमी का विजन प्रिवेल करता है, ठीक है, और एट द एंड ऑफ द डे वो उसका विजन बहुत सीधा साधा सा है, कलेक्टेड क्यूबा 100% लिटरेसी बाय डिसंबर 22, 1961 लिटरेसी रेट इज 96%, विच नो एक्सपर्ट कुड हैव एक्चुअली प्रेडिक्टेड, ठीक है। इसके बीच में क्या हुआ, एक साल क्या मेहनत हुई, एक साल क्या काम हुआ, किस तरह तो आ गए थे फ्रेज दुम में आग लगाना, किस तरह दोनों में आग लगाई गई, उसकी कहानी बहुत ब्रीफ सी, मतलब क्या रिसर्च फॉर इट और बहुत कहानियां इस पर पढ़ी, किताबें लिखी, सब कुछ है। उसमें सबसे बड़ी बात थी कि ऑब्वियसली इसका विजन हो गया, इसने अगेन ही वॉज एबल टू नॉट ओनली शेयर दिस विजन बट ही वॉज एबल टू इंस्पायर एंड फैसिलिटेट। So there were literacy brigades that were established and they were around 268,000 volunteers, voluntary teachers who gave their services to the state, to the people, mostly from the urban region, mostly from the urban Cuba. Aur iske natije mein 7 lakh se zyada log ek saal ke asar mein लिटरेट बन गए अर्बन और रूरल रीजन में, उनमें एक कलेक्टिव यूनिटी आ गई, ठीक है, ये साइड बेनिफिट्स हुए। लेकिन ये मैसिव मोटिवेशन मैसिव लेवल पे लोगों को हिला के रख देना और एक साल के अंदर अचीव कर देना वॉज नॉट पॉसिबल इफ दे वुड हैव गॉन बाय प्रेडिक्शन। आई वॉज विजन ऑफ वन मैन कम्युनिकेटेड एंड the inspiration that was required and this was it. Iska long term impact bhi hui thi, chote se number hai, long term impact kya hua scientific society mein, obviously education schools bahut sare started ho gaye, kisi bhi school se start nahi hota, ab to ja ke padha rahe hai, so kisi ka ek adab hota hai ki aap padhna itna seekh jaye, basic school establish karna uska part nahi tha, lekin iske natije mein jo spill over hua bahut sare schools establish hue aur jo us percentage thi nation mein teachers ki, teachers are like seeds, सीट से आगे फल निकलता है, अगर सीट खराब होगी तो फल खराब होगा, ठीक है। ये जो इम्पोर्टेंट तबका था ये बहुत स्ट्रेस्टिकली जंप कर गया, 11% 12% तक पहुंच गया स्टॉक लिमिट। तो ओवरऑल इसके बहुत सारे अचीव हुए और ये प्रेडिक्शन को देखा कि प्रेडिक्शन कैन बी डिफरेंट बट विद द इंटरवेंशन वी कैन अचीव आवर विशेस। सिमिलरली वॉज द केस विद द, हम जो कुरान शरीफ में पढ़ते हैं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक्य कितने पढ़ा हुआ, उनको आइडिया है उसके वाक्य का पूरा, लेकिन 50% लोगों ने पढ़ा हुआ। बेसिकली इसका सेटअप क्या है, इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है कि एक जो द रूलर ऑफ इजिप्ट द अजीज ए मिस्र द रूलर ऑफ द इजिप्ट द किंग ऑफ इजिप्ट सीज अ ड्रीम, वो क्या देखता है ड्रीम में, क्या देखता है, हाँ वो तो ये नहीं देखता 7 years, हाँ क्या अच्छा वो कौन की ऐसी बात कह रहा है, क्या देखता है ड्रीम, क्या देखता है, सालों में पढ़ा होता है 7 व्हाट काइंड ऑफ काउस, काउस आर ईटिंग 7 ऑफ दीज वंस, फैट वंस, हेल्दी वंस,
और इसके साथ साथ दूसरा पार्ट क्या था, सात बारियां खुश्क हैं और फिर सात बारियां, ठीक है। उसमें क्या इसके इंटरप्रेशन के लिए कौन था, जिस नबी को इल्म दिया गया इंटरप्रेशन ऑफ ड्रीम्स का, यूसुफ अलैहि सलाम पे, इन एडिशन टू द फैबुलस ब्यूटी दैट ही वाज गिवन। तो उस इल्म के साथ ही वाज एक्चुअली इन जेल एट दैट टाइम, ही वाज इन द प्रिजन, स्टेट प्रिजन। वहां पे उनके एक साथी था जिसने बादशाह को कहा कि ये एक आदमी, एक शख्स ऐसा है जिसने बिल्कुल सही मुझे इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम बताई थी, एंड ही इज एन एक्सपर्ट इन दैट, उससे मुझे मिला, बाकी तो कोई इंटरप्रिटेशन नहीं बता सका था। तो यूसुफ अलैहि सलाम ने क्या इंटरप्रिटेशन बताई, सेवन ईयर्स ऑफ फैमा एंड ड्राउट एंड सेवन ईयर्स ऑफ एक्सट्रीम प्रॉस्पेरिटी। अच्छा, विच वुड कम बिफोर विच, प्रॉस्पेरिटी, सेवन ईयर्स ऑफ प्रॉस्पेरिटी वुड कम बिफोर प्रीसीड द सेवन ईयर्स ऑफ ड्राउट एंड फैमा। तो अब क्या हुआ कि अब उसने फौरन आजाद किया कि मतलब दिस इज फैबुलस, आई मीन नोबडी वुड हैव एक्चुअली रीच दिस अनलेस ही हैज दैट काइंड ऑफ एक्सेस, दैट काइंड ऑफ डेप्थ इन नॉलेज। तो उसने क्या किया, रिप्लेस कर दिया। अच्छा, हजरत यूसुफ अलैहि सलाम ने कहा कि आप ऐसा करें, मुझे जितनी यहाँ पे जितनी ट्रेजरी है ना, जितनी इस रिसोर्सेज है, उसका मैनेजर, उसका हेड बना दें, मुझे आप और कोई पोजिशन ना दें, ये पोजिशन दे दें। जब हो गया तो इन्होंने यूसुफ अलैहि सलाम ने क्या करना शुरू किया, यूसुफ अलैहि सलाम ने ड्यूरिंग ईच ईयर ऑफ प्रॉस्पेरिटी मैनेज टू सेव होल बंच ऑफ क्रॉप इन ड्राइड फॉर्म, और वो सात साल तक सेव होता रहा और गोदाम बढ़ते रहे, गोदाम वेयर हाउस बढ़ते रहे। अच्छा, अगर इसको हम हटा दें सारी हजरत यूसुफ अलैहि सलाम की इंटरवेंशन, तो प्रेडिक्शन क्या थी, सात साल तो खूब खाते, खूब मोटे जाते, ठीक है, लेकिन उसके बाद में सात साल जो आते हैं उस वक्त दो साल चल जाता, डेढ़ साल चल जाता, तीन साल चल जाता, तीन साल चल जाता। देखिए, जब प्रेडिक्शन के बाद जब इंटरवेंशन हुई तो विजन क्या था, अच्छा यूसुफ अलैहि सलाम के इस केस में विजन क्या था और उन्होंने क्या उसकी उसको किस तरह अचीव किया कि उन्होंने उसको सेव करते रहे, यहां तक कि इजिप्ट वाज सो रिच दैट इट वाज नॉट एबल टू एंड द फूड क्राइसिस फॉर द कंट्री इटसेल्फ बट आल्सो फॉर द नेबर्स। यहां से हजरत यूसुफ अलैहि सलाम के भाई आए थे, वो तो इजिप्ट नहीं था, वो तो पैलेस्टाइन था, तो वहां से वो आ रहे थे, इसमें कर दिया। अब इन दोनों केसेस में आपने जो फिगर आउट करना है वो क्लियरली करना है कि प्रेडिक्शन क्या है, विजन को कैसे आप स्टेट करेंगे आर्टिकुलेट मैनर में, स्ट्रैटेजी क्या थी, ये सारी चीजें आपको सोच के बतानी है, ठीक है। तो लेट्स गो बैक टू द क्यूबन लिटरेसी कैंपेन। प्रेडिक्शन आपने बता दिया मुझे कि 70-80% के दरमियान कुछ हो जाता था, ठीक है। विजन क्या था, 100% लिटरेसी, ठीक है, 100% लिटरेसी, और 1980s में अचीव भी हो गई, 100% लिटरेसी है, मतलब बड़े बड़े डेवलप्ड कंट्रीज में नहीं है जो वहां पर। स्ट्रैटेजी क्या, इस कॉन्टेक्स्ट में स्ट्रैटेजी को जैसे हमने यहां यूज किया, हाथ करके बताइए स्ट्रैटेजी क्या थी, ब्रिगेड, ठीक है, इंस्पायरिंग, मोबिलाइजिंग 268,000 टीचर्स, नॉट पेइंग ए सिंगल पेनी, देयर क्या वो धूम आग लग गई और वो जा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं और कर रहे हैं, और 7 लाख से ऊपर लोग एक साल के अंदर। हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम के केस में प्रेडिक्शन क्या थी, हम डिस्कस कर चुके हैं, विजन को कैसे एक्सप्रेस करेंगे, क्या विजन था, स्वर्ण फूड क्राइसिस, राइट, और क्या, और क्या एक्सप्रेस करेंगे, आपका क्या नाम था, फारूक, so he might find himself responsible for that because he's other tree, yeah, that tree. So to king ne dekha tha na, he was the one who interpreted that tree. Yes, but he wants to make Egypt self-sufficient even in that time of war. Ha, make Egypt self-sufficient even in the worst depths of the food crisis, of the famine, of the drought. Theek, aur kuch? Ye bhi ho sakta hai ki not a single person or animal should die during famine. Maybe it's a fact that not a single person or animal should go hungry in Egypt and in the surrounding neighbors. Maybe it's a fact. अच्छा, जब ये expression आप देख रहे हैं कि vision को जब हम थोड़ा सा extend किया कि एक ये कि Egypt surplus में रहे, और जब हमने कहा एक person भी die ना करे, एक animal भी die ना करे, एक person से हमने animal से extend कर दिया, फिर एनिमल्स और पर्सन से सिर्फ इजिप्ट से हमने थोड़ा सा बाउंड्री एक्सटेंड करके नेबर्स तक एक्सटेंड कर दिया, और फिर हमने क्या किया कि हमने ये नहीं कहा कि वो सिर्फ मरे ना, मरना तो 3 दिन बाद 2 दिन बाद होता है,
ऐसा भी ना हो कि उनको एक रात भूखा रहना पड़े. तो ये जो विजन में शेड्स में इसके नुएंसेस में जो डिफरेंसेस आए हैं, इसकी इम्प्लीकेशन स्ट्रेटजी के लिए होंगी, इसकी इम्प्लीकेशन इस चीज के लिए होंगी कि कितना अभी खाएं और कितना बचाएं, राइट. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट माइनर डिफरेंसेस इन विजन स्टेटमेंट कैन कॉज ह्यूज ह्यूमंगस डिफरेंसेस इन द स्ट्रेटजी दैट वी कम अप विद. इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी आर्टिकुलेट आवर विजन in a very careful manner, and we lay out that careful manner throughout this course, the first part of this course. अच्छा अब कुछ थोड़े से हम बात कर लेते हैं कुछ dreadful predictions की जो अभी as of now हम face कर रहे हैं, ठीक है. कुछ predictions बताएं जरा सा global warming के बारे में as citizens of this planet. लेकिन वैसे अगर देखा जाए साइंटिस्ट की हम बात करें, मेजोरिटी के साइंटिस्ट की बात करें, तो क्या प्रेडिक्शन है पढ़ते रहते हो बार बार, प्रेडिक्शन क्या है. फॉर एग्जाम्पल मालदीव आइलैंड्स का क्या होगा, बांग्लादेश का क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल कराची फेज 8 डिफेंस का क्या होगा, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल पोल्स का क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल हॉलैंड का क्या होगा, ठीक है. और थोड़ा सा हम देख रहे हैं वेदर चेंज, वेदर शिफ्ट, तो ये प्रेडिक्शन है, ठीक है. और विजन इसमें क्या हो सकता है, इनमें से कुछ भी ना हो, सब ठीक हो जाए. इंटरिम विजन हो सकते हैं, अल्टीमेट विजन हो सकते हैं. पाकिस्तान के बारे में क्या विजन देख रहे हैं, प्रेडिक्शन क्या है, विजन तो किसी का ही लेकिन प्रेडिक्शन क्या है. हाँ पे नहीं रहेगा और रहेगा भी तो टुकड़ों में रहेगा, ठीक है, और डिसइंटीग्रेट हो जाएगा. ये वो एक लतीफा था, मैं पिछले आया हूँ, आपने सुना है कि सबसे मजबूत स्ट्रांगेस्ट कंट्री कौन है, स्टोन जवाब देता है पाकिस्तान, कहते हैं इसी रहा है मोस्ट रेजिलियंट कंट्री ऑन फेस ऑफ. तो ये प्रेडिक्शन है. अच्छा जब हम बाहर पढ़ते हैं तो हमारे पास प्रेडिक्शन होती है, जब हम ड्राइंग रूम में बैठते हैं और डिनर्स वगैरह पे किसी सोशल गैदरिंग में आपस में बात करते हैं, उसमें कितना कॉन्टेंट प्रेडिक्शन का और उस वक्त की ग्राम गैदरिंग का होता है, कितना कॉन्टेंट विजन का होता है. मैं जिस दिन बैठता हूँ कि नहीं अब तो बस बहुत शाइस्ता बहुत गुफ्तगू के बहुत अदब से कि बस ये पॉलिटिशियन जो है और ये पाकिस्तान का जो बन रहा है, और फिर क्या होता है इसका क्या होता है, वो उस 10 आदमी जो बैठे हैं महफिल में उन्होंने पाकिस्तान का सिनेरियो फोरकास्ट किया जो आपने बताया, ठीक है. उसके बाद 3 आदमी ने 2 आदमी से पूछा वो तुम्हारी कैनेडियन इमिग्रेशन का क्या बना, उसका क्या प्रोसेस है, ज़्यादा मुझे बताओ. जब मिडल ईस्ट में जो जॉब ऑफर्स थी ये मेरा भी रिज्यूमे साथ ले जाओ, ठीक है ना, ये आमतौर पे है, ठीक है यार तो मतलब इन्फ्लेशन इतनी हो गई है और जो रेज है सैलरीज में तो थोड़ी है कि सही प्रेडिक्शन भेज दें. कहीं कोई किसी का विजन नहीं. एक छोटी सी स्टोरी मैं सुना रहा हूं आपको कि हाउ प्रेडिक्शंस कैन बिकम सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसीज, ठीक है. अब सारा ने कह दिया कि जी मैं तो एक्चुअली जो होगा उसका एक हिस्सा हूं और मतलब आई जस्ट हैव टू बी अ टेकर ऑफ दैट, आई कैन नॉट मेक अ डिफरेंस. ये स्टोरी थोड़ी सी दूसरे कॉन्टेक्स्ट में आपको समझने की कोशिश कीजिएगा. ये थोड़ी सी रिवर्स है इन द सेंस कि गेम थ्योरी की बात है, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये दूसरे तरीके से इंटरप्रेट हो सकती है. लेकिन स्टोरी में दर्शक व्यस्त है. स्टोरी ये है कि एक जगह पर एक टाउन के अंदर उन्होंने कहा कि जी कुछ अफ्लुएंट लोगों ने कहा कि जी हमारे बराबर के टाउन में जो है ना वो देयर इज अ फैमिन, देयर इज अ ड्राउट ऑफ मिल्क, ठीक है, और हमें ये सारा मिल्क जो है मतलब ये कि हमारे पास एक्सेस प्रोडक्शन है थोड़ी सी, अगर 5 जग पीता है हमारे दिन में लीटर के तो हम उसको 3 जग कर सकते हैं, 2 जग कर सकते हैं, 4 कर सकते हैं, 1 जग हम दे सकते हैं. तो
तो उन्हें एक सेंट्रल रिजर्वॉयर बनाया जहां पर उन्होंने कहा कि कलेक्शन पॉइंट है और यहां पर हम सारा ये मिल्क है ना, इसको हम जमा कर लेंगे और इस मिल्क को जमा करके हम उस रिजर्वॉयर में डाल देंगे और सबकी डोनेशन आ जाएगी, फिर इसको शेयर कर लिया। एक आदमी ने यह सोचा, दिस इज हाउ द थिंग्स वर्क, आई मीन व्हेन वन पर्सन बिहेवियर मल्टीप्लाइज टू यू नो द एंटायर 18 करोड़, ठीक है। तो एक आदमी ने सोचा, मेरे जैसे आदमी ने, कि यार मैं ये सारे तो कर रहे हैं, सबका तो माशाल्लाह लेकर आएंगे दूध, मैं जरा सा गरीब हूँ नस्बता और मेरे पास जरा सा उजर है, तो मैं हूँ बचा है इसके कितने बड़े टैंक में जाना तो है और कुछ डालना भी है, मैं एक पेट जग में ले जा करके पानी डाल दूंगा तो दूध में से बचा लूंगा। तो ये कितने बड़े जो इतने जबरदस्त हंड्रेड्स और गैलन्स का इतना बड़ा टैंक है, इसके अंदर एक लीटर का अगर जग पानी होगा तो क्या फर्क पड़ जाएगा, उन बेचारे गरीबों को भी फायदा हो जाएगा थोड़ा सा, यानी इतना तो खालिश दूध भी अच्छा नहीं, ठीक है, कोई चीज़ उसमें तो होनी चाहिए, पेट भी अच्छा नहीं है, लैक्टोज इंटॉलरेंस हो सकती है। तो वो उसने जा करके मेरे जैसे आदमी ने एक पानी, एक ग्लास, एक जग पानी लगा दिया। तो दूसरे दिन जब अथॉरिटीज ने कहा इसको कलेक्ट करके ट्रक्स में जा कर इसको वहां डिलीवर करते हैं, जब वहां डिलीवर किया गया और नलका खोला गया तो आपको उसमें से पता है क्या निकला, नहीं निकला, क्योंकि मैं अकेला एक नहीं था, आप भी सारे मेरे जैसे निकले। उसमें क्या सबक क्या है कि हम अक्सर ही सोच रहे होते हैं कि जो चीज हो रही है ना वो उसमें मैं कोई डिफरेंस मेक नहीं कर सकता, ठीक है। जैसे चल रहा है पाकिस्तान ग्लोबल वार्मिंग, तो मेरा मतलब कचरा ना फेंकना, मेरा कैंस पे पड़ना कि ये CFC फ्रेंडली है और ये उसमें नहीं है CFC और इन्वायरमेंटली फ्रेंडली है, और मेरा जनाब क्या नाम है कुछ कॉन्ट्रीब्यूट कर देना किसी की तरफ, लोगों की तालीम की तरफ, तरबियत की तरफ, इंटेग्रिटी की तरफ, ऑनेस्टी की तरफ, दैट इज अ ड्रॉप इन द ओशन, एनीवे डजंट मैटर, रियली डजंट मेक अ डिफरेंस, सो व्हाई शुड आई टेक दैट पेन, व्हाई शुड आई टेक दैट पेन। उसमें क्या होता है कि मैं अकेला नहीं सोच रहा था, बल्कि हर शख्स अपनी जगह ये सोच रहा था, और सर कलेक्टिव आउटकम क्या होता है कि ऑब्वियसली द प्रेडिक्शन इज गोइंग टू बिकम अ सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी, नोबडी हैज अ विजन, नोबडी हैज अ विजन। एक वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक वाक्य आता है जिसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, अरे इसके कॉन्ट्रास्ट में एक और कुछ बता, बिल्कुल एक पोल अपार्ट 180 डिग्री टर्न, ये हदीस में आता है किसी ये वाक्य कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नमरूद जो है वो यहाँ बड़ी उस जमाने की सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी से एक वो उसने एक मंजिनी कहने आप एक कहने एक मैकेनिज्म से थ्रो करके वो आग में फेंक रहा है, वो आग में जा रहे हैं और बड़ी जबरदस्त आग लगाई गई है, इंटेलिजेंस की तैयारी की गई कि स्टेट एनिमी को पब्लिक एनिमी नंबर 1 आग में डाला जाए, ठीक है। उसके रिजल्ट में एक रिवायत आती है कि जी एक चिड़िया जो है उसके ऊपर से गुजर रही है और वो एक एक ड्रॉप जो है करीबी एक रिवर से उठाकर लाकर उस आग में डाल रही है। तो एक फरिश्ता उससे सवाल करता है कि तुम ये क्यों कर रही, मतलब व्हाट डिफरेंस इट्स मेकिंग, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट डू यू ट्राई टू डू, व्हाट डू यू हैव इन योर माइंड, व्हाट यू ट्राई टू डू। कहती है कि देखिए मैं मुझे पता है कि मेरी इस ड्रॉप से आग शायद ना बुझ सके, मुझे साथ ये भी पता है कि अगर अल्लाह ने मुझे रेस किया और मुझसे पूछा कि जब मेरे खलील को मेरे फ्रेंड को जब आग में डाला जा रहा था तो तुम्हारा क्या कॉन्ट्रीब्यूशन था, तो उस वक्त मैं कह सकती हूँ अपने डिफेंस में कि अल्लाह जो मेरे बस में था वो मैं कर रही थी, ठीक है। तो ये एक लेवल ऑफ इंस्पिरेशन है और एक मेरा लेवल ऑफ इंस्पिरेशन था जब रोजगार कह रहे हैं एक्सट्रीम है, ये दो डिफरेंट बहुत डिफरेंट अप्रोचेस हो सकती है कि हम ये डिसाइड कर लें और इवेंचुअली अगर इसी तरह चलता रहा तो ऑब्वियसली प्रेडिक्शन फुलफिल होगी, प्रोफेसी चलो। कि मैं बचपन में अपने एक अंकल के यहाँ जाता था, वहां पे एक बड़ी फैसिनेटिंग सीन एक पिक्चर लगी हुई थी, उसमें देख के हमेशा अम्यूज होता था, समझ उसका मतलब बहुत बाद में आया। उसमें 3 मंकीज बने हुए और 3 मंकीज में से एक मंकी जो था वो कुछ उछल कूद करके कुछ तमाशे दिखा रहा था और कुछ दूसरा मंकी उसको देख के अम्यूज और हंस रहा था और अप्रिशिएट कर रहा था, देख करके सर पे जाता। तो
उसमें स्टेटमेंट लिखी हुई थी, उसमें लिखी हुई थी कि देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ पीपल इन दिस वर्ल्ड. नंबर वन, देयर आर पीपल हु मेक थिंग्स हैपन. नंबर टू, पीपल हु अप्रिशिएट, अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग अराउंड देम. एंड नंबर थ्री, देयर आर पीपल हु वंडर व्हाट्स हैपनिंग, और देयर आर वंडरिंग व्हाट हैपेंड. राइट, तो अगर आपका विजन है एज अपोज टू कि आप प्रेडिक्शंस के एक just you're another cog in the wheel of the whole thing that's going on, aur aap prediction ko aapne actually have given away to it, you've surrendered to it. Theek hai, ye hota hai, ye theek hai, ye hoga, this is expected, and I know it from my belief, you know, non experience of 23 years of life, so I know what can happen and I know what cannot happen, so let's just forget about it and let's, you know, take the life as it comes and just do whatever. Just make the decision, just cross the bridge when it comes in. Let's forget about all this vision and stuff. वहाँ पे क्या होता है कि जब किसी का विजन नहीं होता तो सब प्रोफेसिंग प्रोफेसी बन जाती है. जहां लेकिन अगर किसी का विजन है, याद रखिएगा कि जिन लोगों का विजन नहीं है, एवरेज अमेरिकन वुड नॉट हैव एनी विजन अदर देन थिंकिंग अबाउट द वीकेंड. एंड दे लिव फॉर द वीकेंड, दे वर्क लाइक, यू नो, दे वर्क लाइक पिग्स थ्रू आउट द वीक. और वीकेंड पे जाकर बस करें, पहचान कैसे है तो हमारे एवरेज है, तो एवरेज आदमी उसकी फैमिली वैल्यूज, उसकी इंटेग्रिटी, उसकी बहुत सी चीजें बेहतर लगती हैं, और इतना तरक्की कैसे कर दिया. फिर मुझे लोगों से बात हुई, कुछ किताबें पढ़ने का मौका मिला, पता चला कि 10-15% लोग ऐसे हैं, ऊपर नीचे हो सकती है फिगर, कि जिनके बड़े स्ट्रांग विजन्स हैं, ठीक है, जो मुल्क को चला रहे हैं, बड़ा स्ट्रॉन्ग विजन. तो याद रखिएगा कि अगर आपका अपना विजन नहीं है, ये बात मैंने शायद पिछली क्लास में भी कही थी, कि यू विल बिकम अ टूल ऑफ दोज पीपल हु हैव अ विजन. फॉर एग्जाम्पल मैं आपने देखू ना, मेरा अपना विजन अगर सिर्फ ये है कि मैं कैसे लम्स में प्रोफेसर बनूं, ठीक है, तो और ग्रैंड पिक्चर को ना देखू, तो मेरी जो रिक्वायरमेंट है इसको पब्लिश करने की, वो ये है कि मैं ऐसे जर्नल, ऐसी रिसर्च करूं अमेरिकन डेटा के साथ, यूरोपियन डेटा के साथ, जिससे मैं टॉप अमेरिकन जर्नल्स में, टॉप यूरोपियन जर्नल्स में पब्लिश कर सकूं. और दैट टेक्स अ लाइफ टाइम. आई एम टेलिंग यू कि वो दो साल, तीन तीन साल लोग रहते हैं टॉप जर्नल्स में पब्लिकेशन नहीं आती. एट द एंड ऑफ द डे मुझे क्या मिल गई, मेरी एसोसिएट प्रोफेसरशिप मिल गई, प्रोफेसरशिप मिल गई, वाइस चांसलरशिप मिल गई, जो भी मिल गया. लेकिन क्या आप ग्रैंड स्कीम देख सकते हैं कि ये जो जो चीज जो माइस के लिए ले की गई है, वो किस ग्रैंड विजन के साथ ले की गई है. मैं पाकिस्तान में बैठा, मेरा मुल्क फंसा हुआ बिल्कुल डीप डाउन बेसिक प्रॉब्लम्स में, ठीक है, और मैं ये कह सकता हूं चलो लम्स में ये जो बेस्ट फ्रेंड्स हैं वो पीएचडी करके वापस आएंगे और उसमें करेंगे, और मैं यहां बैठ के पाकिस्तानी बच्चों से पैसे लेकर, उनकी फीसें लेकर, और यहां रहते हुए यहां की रिसोर्स कंज्यूम करते हुए काम किसके लिए कर रहा हूं? आई एम ट्राइंग टू सॉल्व अ स्मॉल प्रॉब्लम इन द वेस्टर्न कॉन्टेक्स्ट, जो वेस्टर्नर्स को फायदा दे सके, राइट. और मैं एक्चुअली मेरा विजन तो सिर्फ प्रोफेसरशिप का है, और उस प्रोफेसरशिप के विजन में मेरी चीज को ऐसे ले डाउन कर दिया गया है, एक एक करके, कि ग्रैंड स्कीम ऑफ थिंग्स में जब मैं इसको देखता हूं तो मेरा ओवरऑल ह्यूमैनिटी कॉन्ट्रीब्यूशन पाकिस्तान को जीरो, और जो मेरी बेस्ट एफर्ट लग रही है, बेहतरीन सलाहितें, बेहतरीन लोगों की जो लग रही है, वो फॉर फुलफिलिंग दैट ड्रीम. मतलब मैं आई एम नॉट बीइंग नेगेटिव, मगर ये बड़ा बड़ा वाइजली, बड़ा कहना चाहिए इंटेलिजेंटली लेड आउट पूरा नेटवर्क है स्कीम्स का. मल्टीनेशनल को ले रहे हैं, आप इसको ले रहे हैं, तो आप ये देखेंगे कि यू हैव बिकम, मतलब आपकी हो रही होगी, आपको अपनी चीज मिल रही होगी, ठीक है, हाउ यू बी कॉग इन अ व्हील, ब्रिंग ग्रैंड व्हील, वेयर बिगर विजन, वेयर बिगर विजन आर बीइंग अचीव्ड. Having no vision, Salman would actually re-emphasize and rub this point in, that definitely means that you are a tool of somebody else's vision. ठीक है जी. और एक जैसे basically जो idea है वो ये कि जो सबसे मावज, ये तो हमने एक साल की बात की ना, आप अगर मैं आपसे पूछने लगूं, आपसे कहूं कि सोचें आप हैं चीजों को उठाएं और हिस्ट्री को देखें, और अच्छा रेवोल्यूशन आए,
जहाँ पे एक लीडर था जिसने चीजों को चेंज कर दिया, उसको का ले लें, ज्यादा रिसेंट टाइम्स में आप नेल्सन मंडेला का ले लें, कादिरम की एग्जाम्पल हमने दी और दूसरी तरह की एग्जाम्पल्स ले लें, तो किस तरह प्रेडिक्शन और विजन में डिफरेंस आ गया? देयर वाज वन पर्सन हु हैड दैट मीनिंगफुल फ्रेमवर्क इंग्रेडिएंट्स एलिमेंट्स गोइंग ऑन फॉर हिम, नॉट जस्ट अ विजन, बिकॉज विजन के बगैर तो नहीं सकता, प्रेडिक्शन का टूल होता तो वो भी इस रेले में बैठ जाता। उसके पास वो चीज भी थी, उसके पास एक उसका स्ट्रांग पर्पज भी था, उसके पास कॉम्पिटेंस भी थी और उसके पास इंस्पिरेशनल पावर्स भी थे, लीडरशिप को भी चाहिए और उसके पास he had that multiplier effect working for him. ठीक है, इवेंचुअली ऐसे जबरदस्त रेवोल्यूशंस और वो अचीव हुआ। अदरवाइज क्या होता कि मेरे जैसे लोग होते सारे और कहते यार मतलब मैं व्हाट डिफरेंस कैन आई मेक, जस्ट नोबडी। ठीक है, वो भी वो चिड़िया भी ये सोचते थे जस्ट नोबडी, उसकी बहुत क्लैरिटी थी, ये तो हमें सोचना ही चाहिए, ये तो अगर किसी स्टार्टर देखिए आप सुपरमैन तो वहीं फ्लॉप हो जाए। ठीक है, नोबडी और करने वाली ज्यादा अल्लाह की है, लेकिन वो जो चिड़िया थी उसके जहन में ये था कि नोबडी बट स्टिल दिस इज माय रिस्पांसिबिलिटी। अब ये मैंने अपने बच्चों को शुरू में पहले कहता था यार मुझे क्या फर्क पड़ता है, लेकिन ये बात मैंने अमेरिका से सीखी है, वेरी ऑनेस्ट विद यू, थोड़ा सा मैंने पहले से भी सीख ली कुछ अपने अमेरिकन कजन से, वो ये सीखी कि यार ठीक है मतलब कचरा जो है ना वो कुछ भी हो जाए बाहर पब्लिक प्लेसेस में नहीं फेंक, सारे फेंक रहे हो, सारे फेंक रहे हो, सारे एक तरफ जा रहे हो। ठीक है, I should have that kind of character which would enable me to resist that wind, that forceful wind. And I have the courage and I have the character to go my own way, which given my ideology is the most correct one. कोई भी नहीं कर रहा, मुझे नहीं फर्क पड़ता, सारे यहाँ बैठ के चीटिंग कर रहे हो। एक्चुअली मेरे साथ एग्जैक्टली सेम थिंग, मेरे साथ मुझे अपनी स्टोरी मुझे अच्छी तरह याद है। मैट्रिक में मैं 1988 में अपना मैट्रिक एग्जाम दे रहा हूँ और जनाब टीचर बाकायदा एमसीक्यूज के जो आंसर्स हैं वो क्लास में डिक्टेट करा रहे हैं, कराची बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन लेके करके लिखा रहे हैं और मैं कान में ठूसे दे अपना काम कर रहा हूँ कि आई वोंट टेक एनीथिंग। वो जहन में क्या चीज थी कि बरकत नहीं होगी और अगर मैंने किया चीटिंग तो मेरा क्या कहा, जो भी थी आइडियोलॉजी, एवरीबडी वाज एक्चुअली चीटिंग दैट टाइम। तो वो बात वक्त आपको ऐसी ऐसी महसूस होगी कि एवरीबडी ठीक है, लेट देम डू व्हाटएवर दे आर डूइंग, मेरी एक आइडियोलॉजी है, मेरी एक अंडरस्टैंडिंग है लाइफ के बारे में और मैंने उसको अक्वायर किया है, मैं उसके मुताबिक चलूंगा और विजन अचीव हो ना हो या सलमान साहब से डिस्कस हो, द डिफरेंस बिटवीन वेस्टर्न पैराडाइम एंड विजन की अचीवमेंट इज नॉट द होल थिंग, वो आपको उन्होंने शेयर सुनाया, कदम हो राह उल्फत पर तो मंजिल की हवस कैसी, यहां तो एन मंजिल है थकन से चूर हो जाना। ठीक है, और आप देखेंगे कि ऐसे लोगों का इम्पैक्ट क्या हो। फॉर एग्जाम्पल ठीक है, हम उनके दौर को देखते हैं, हजरत अबू बकर के दौर को, हजरत उमर के दौर को, बड़ा नीट एंड क्लीन मुसलमान है, सब कुछ है। हजरत अली के दौर को देखते हैं तो बड़ा मैसी से लगता है कि आपस में लड़ रहे हैं और ये हो रहा है वो हो रहा है, लेकिन देयर वी कैन नॉट क्लेम, हिस्टोरियंस नन ऑफ देम एक्सपर्ट्स दे हैव क्लेम्ड कि दे कुड हैव बीन अ बेटर पर्सन टू लीड द उम्मा एट दैट टाइम देन हजरत अली। अब एक और इंटरेस्टिंग कैरेक्टर जो मुझे बचपन से इंस्पिरेशन दिया है, हमारे बचपन में ड्रामा आता था आखिरी चटा, एक नॉवल है नसीम जाजी का, उसमें कैरेक्टर जलालुद्दीन अल-ख्वारिज्मी। अच्छा, ये वो टाइम है जब चंगेज खान की फौजें, चंगेज खान की आपने जरा सी हिस्ट्री आपको पता हो कि ही वॉज इनविंसिबल और जिस किस्म का वो ड्रेडफुल टैरेंट था, जिस तरह की उसने जुल्म किए और जो किया वो अनमैच्ड है हिस्ट्री, किसी कौम ने इस तरह किसी नेशन को ट्रीट नहीं किया जिस तरह से उसने ट्रीट। लेकिन एक उसका जो आखिरी चढ़ान बेसिकली कन्वेज की, देयर वाज जस्ट वन पर्सन जो ख्वारिज्म की जो सल्तनत थी समझे चाइना और समझे मंगोलिया के पास, जहां से वो फर्स्ट अटैक शुरू हुआ चंगेज खान ने शुरू किया, दिस वाज द ओनली गाय जो कि अपनी 150-200 लोगों की फोर्सेस के साथ किया वेरी हार्ड टाइम चंगेज खान, और ये इसे यहां तक किया कि क्या कहता था कि वो उसकी जाकर के शबखून जिसे कहते हैं यानी रात में अटैक करना उसके स्कोर चीजें करना, चंगेज खान को और किसी ने इस तरह रेजिस्ट नहीं किया अंटिल अनलेस जब वो मंगलोक से बीटन हुए इजिप्ट में जाकर के, तब तक किसी ने ऐसी रेजिस्टेंस नहीं दी जैसे इस, अगर ये 100 लोगों से इलावा अगर 5,000-10,000 ऐसे लोग हो जाते हैं चंगेज खान को हर आसान था। तो अगर मेरे जैसा कोई होता तो ये कहता कि यार मतलब अभी तो वो सेंट्रल एशिया पता हो गया है और वहां की यानी वहां बूढ़ों को और बच्चों को हमारे हलाक किया है, औरतों को अपने उसमें प्रिजन में ले लिया है, ये सब किया है, तो चलो कि सिर्फ भागे सेफ लैंड से। ठीक है, बट दिस सिंगल गाय हैड द करेज कि यार डजंट रियली मैटर, मतलब हालात कुछ भी हो, ठीक है, जितनी भी
तेज वेव्स आ रही हो, जितनी भी ओवरवेलमिंग वेव्स आ रही हो, मैं चट्टान की तरह मूव, दैट इज व्हाट आई हैव टू, दैट्स व्हाट माय जॉब राइट नाउ. ठीक है, इस तरह के थोड़े से लोग अगर हो तो थिंग्स कैन बी डिफरेंट. तो ये पूरा इस कोर्स का एक पंच जो है वो याद रखिएगा कि अपने विजन बनाना और फिर उनको वर्कआउट करना, एज अपोज टू एक टर्म आगे आएगी सलमान बाजी से एक्सप्लेन करेंगे, ब्लूइज्म, ब्लू बना बड़ी चीज एक्सप्लेन करते हैं, आई लीव इट फॉर हिम, कि उसके बजाय मैं एक अपना स्ट्रांग बनाऊ और रिगार्डलेस ऑफ व्हाट्स गोइंग ऑन अराउंड मी, व्हाट आर द प्रेडिक्शंस ऑफ द न्यूज़पेपर्स, न्यूज़ चैनल्स, न्यूज़ एक्सपर्ट्स, पॉलिटिशियंस, आई कम अप विद समथिंग व्हिच इज वर्थ माय लाइफ, गिवन आई बीन गिवन जस्ट वन लाइफ. और अगर मैं इसलिए से नहीं कि मेरा नाम जो है हमेशा के लिए कामत तक रह जाए, आई डोंट रियली केयर अबाउट दैट, बट लेट्स सी व्हाट डिफरेंस कैन आई मेक फॉर ह्यूमैनिटी, फॉर माय फैमिली, सो दैट आई एम द वन हु नॉट इफ नॉट given credit in this world, I can be given credit in the hereafter. Or I can make such a difference here in this world that people would be, their life would be much less painful as it is right now. Okay? So, this is the vision of the predictions. There is a very deep difference. There are implications. We have a prediction-based life as opposed to vision-based life. The last thing is left, but I will come to it. What will we cover in the quiz? Basically, concepts cover some examples. कुछ ट्रू एंड फॉल्स, कुछ एमसीक्यूज, मुझे नहीं पता कि यहाँ पर हम चीटिंग ऐसे अवॉइड कर सकते, चीटिंग ऐसे इंशाल्लाह सबने कहा है, सब अगर सबके तय कर लें कि जी मैं भले सारे चीट करें मैं चीट नहीं करूंगा. ठीक है, और ये भी हो सकता है कि यार ऐसे स्पोर्ट्स में तो कोई चीट नहीं करेगा तो मुझे चीट करना तो मैं एक आदमी स्पोर्ट्स की जगह खराब नहीं होगी और लफ्ज़ का नाम वैसे अच्छा रहेगा, एक मेरे चीट करने से क्या होगा. सी यू ऑन मंडे.